एक बच्चा है जिसे हिचकी आती है और वो बबल्स छोड़ता है। यह कहानी एक छोटे बच्चे की है जो अपने अनोखे तरीके से हिचकी लेता है। बच्चा पार्क में खेल रहा है और जब भी उसे हिचकी आती है, रंग बिरंगे बबल्स निकलते हैं। उसके दोस्त आसपास खड़े होकर उसकी मासूमियत पर हंसते हैं। बच्चा गहरी सांस लेने की कोशिश कर रहा है, जिससे और बबल्स निकलने लगे हैं। उसके दोस्त उत्सुकता से उसकी तरफ देख रहे हैं और उसकी हरकतों पर मुस्कुरा रहे हैं। एक यूएफओ एक गलत ग्रह पर है, जहां यह अजीब और रंगीन वनस्पति के बीच अटका हुआ है। यह यूएफओ अपने चारों ओर अजीब जीवों के आकर्षण का अनुभव कर रहा है, जो इसे जिज्ञासु नजरों से देख रहे हैं। यूएफओ के अंदर एक हैरान एलियन पायलट बटन दबाते हुए और प्रदर्शन की जांच करते हुए भ्रमित नजर आ रहा है। दोस्ताना एलियंस यूएफओ के पास आ रहे हैं, अजीब उपहार पेश करते हुए और संवाद करने की कोशिश करते हुए। एक ऐसा घड़ी जो पीछे की ओर चलती है। यह अनोखी घड़ी अपने विभिन्न आकृतियों और रंगों के साथ हर किसी का ध्यान खींचती है। जब लोग इस घड़ी को देखते हैं तो वे यह सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि क्या समय वास्तव में पीछे जा सकता है। यह घड़ी न केवल एक समय का संकेतक है, बल्कि यह बातचीत का एक विषय बन जाती है, जहां हर कोई अपने विचार साझा करता है। इस घड़ी के आसपास की कहानियां सुनकर बुजुर्ग व्यक्ति अपने युवावस्था के दिनों को याद करता है, जब जीवन की गति अलग। यह एक ऐसा रोबोट है जो बिजली की छींकता है। यह रोबोट प्रयोगशाला में सभी को चौंका देता है, क्योंकि उसके छींकने से कमरे में बिजली की चमक फैल जाती है। वैज्ञानिकों का एक समूह आश्चर्यचकित होकर देखता है और हंसता है, जबकि रोबोट अपनी अगली छींक को रोकने की कोशिश कर रहा है। रोबोट अब आत्मविश्वास से भरा है। वैज्ञानिकों की तालियों के बीच थम्स अप करता है, जबकि लैब में बिजली के चकाचौंध से हर कोई मोहित हो रहा है। एक जोड़ी पैंट है जो लगातार नृत्य कर रही है। ये पैंटें हर किसी का ध्यान आकर्षित कर रही हैं और लोग उन्हें देखकर हंस रहे हैं। जैसे ही पैंटें और जूते एक साथ नृत्य करते हैं, पूरा माहौल उत्साह से भर जाता है। बच्चे भी पैंटों के साथ शामिल हो जाते हैं और सब एक साथ नृत्य करते हैं। इस नृत्य के बीच एक बच्चा पैंटों को देखकर बहुत खुश होता है और उनके साथ नृत्य करने की कोशिश करता है। पैंटें एक ऊंची छलांग लगाती हैं और दर्शक तालियां बजाने लगते हैं।